नमस्कार। शैलेश साहित्य कुंज के साहित्य प्रेमी रसिक श्रोताओं, आप सभी का होली विशेष में एक बार फिर हार्दिक स्वागत है। शैलेश साहित्य कुंज के कवि और कविता श्रृंखला के अंतर्गत आपकी अगली कड़ी भाग 22 को होली विशेषांक 2 को प्रस्तुत करते हुए गर्व का अनुभव हो रहा है। होली के रंग गुलाल आपके जीवन में इसी प्रकार खुशियों के रंग भरते रहें। मित्रों, पिछले सप्ताह आपके सम्मुख होली के शुभ अवसर पर एक सतरंगी फुहारों के साथ कवियों ने अपनी रचनाएं प्रस्तुत की और आज होली के अंतिम दिवस पंचमी पर शैलेश साहित्य कुंज की ओर से मैं डॉक्टर शशिवर्धन शर्मा शैलेश जिन कवियों और कवित्रियों को लेकर उपस्थित हो रहा हूं, उनमें मुजफ्फरनगर उत्तर प्रदेश से वीणा गर्ग तथा छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश से मोहिता कमलेंदु तथा रामलाल सराठे हैं। तो मित्रों, आपके और कवियों के बीच व्यवधान नहीं बनते हुए सर्वप्रथम काव्य पाठ के लिए मैं पुकार रहा हूं मोहिता कमलेंदु, जो हमारे बीच छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश से पधारी हैं। कवित्री मोहिता कमलेंदु। मोहिता कमलेंदु सभी के लिए एक जाना पहचाना नाम है, जो कई बार शैलेश साहित्य कुंज के कवि और कविता के पटल पर अपना काव्य पाठ प्रस्तुत कर चुकी हैं। तो सुनिए मोहिता कमलेंदु को। नमस्कार, मैं हूँ मोहिता मुकेश कमलेंदु, छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश से। शैलेश साहित्य कुंज के सभी श्रोताओं को होली की शुभकामनाओं के साथ मेरा सादर प्रणाम। मैं आज कुछ छड़िकाएँ प्रस्तुत कर रही हूँ, सुनिएगा। क्या बताऊँ सखी तुम्हें, क्या बताऊँ सखी तुम्हें, अब की होली में टेसू के फूलों का रंग ज्यों ही पिया पर डाला मैंने। लगा जैसे मैं हो ली पिया की और रंग गई पिया के रंग, रंग गई पिया के रंग। अगली सुनिएगा। होली के रंगों की फुहार, होली के रंगों की फुहार ऐसा रंग लेकर आई, होली के रंगों की फुहार ऐसा रंग लेकर आई। भीगी मेरी चुनरिया ऐसी, भीगी मेरी चुनरिया ऐसी, जो कभी सूख न पाई, जो कभी सूख न पाई। अगला है। हमेशा की तरह ही लाल पीले नीले कृत्रिम रंगों से खेली नहीं होली मैंने। प्यार स्नेह अपनेपन के रंगों से रंग डाला अपनों को मैंने, और हो ली अपनों की तरोताजा कर ली रिश्ता अपनों के संग, तरोताजा कर ली रिश्ता अपनों के संग। और एक मेरा संदेश है होली पर। चंदन लकड़ी कंडे से, चंदन लकड़ी कंडे से भले ही मत करो होली का दहन। ईर्षा द्वेष मत को दे दो तिलांजलि, ईर्षा द्वेष मत को दे दो तिलांजलि। यही होगा असल होलिका दहन, यही होगा असल होलिका दहन। धन्यवाद। रचना का शीर्षक है अग्निसंग नारी। अग्निदेव के संग युगों से गहरा नाता है मेरा, अग्निदेव के संग युगों से गहरा नाता है मेरा। कभी अग्नि परीक्षा हेतु, कभी अग्नि परीक्षा हेतु पति ने किया अग्निदेव के हवाले। कभी वरदान की आड़ में, कभी वरदान की आड़ में बैठा दिया भाई ने अंगारों की गोद में। कभी सती प्रथा के नाम पर, कभी सती प्रथा के नाम पर जला दिया समाज ने मृत पति के साथ में। आज भी इस वैज्ञानिक युग में, आज भी इस वैज्ञानिक युग में दहेज प्रथा के नाम पर अग्निदेव को चढ़ाई जा रही हूँ, क्यों भेंट में चढ़ाई जा रही हूँ, क्यों भेंट में। धन्यवाद। अभी आपने मोहिता कमलेंदु की होली के रंगों से भरपूर कविता सुनी। आशा है आपको कविता में होली के रंगों की अनुभूति अवश्य हुई होगी। और अब मैं आपके सम्मुख बुला रहा हूँ मुजफ्फरनगर उत्तर प्रदेश से पधारी कवित्री वीणा गर्ग को। वीणा गर्ग एक वरिष्ठ कवित्री हैं। आपने रचना में होली के रंगों के साथ अनुभूति और भावों को प्रधानता दी है। कविता को सुनकर श्रोताओं को ऐसा प्रतीत होगा कि कवित्री जो कविता प्रस्तुत कर रही हैं
उसमें आप भी अपने आप को कहीं ना कहीं जुड़ा पाएंगे। तो सुनिए वीणा गर्ग को। नमस्कार। होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। होली का रंगीन त्यौहार फिर से आ पहुंचा है। सब और धूम मच रही है और ब्रज में तो ये बहुत ही खास है। राधा और कृष्ण, गोप और ग्वाले सब होली मनाने में लगे हैं। एक नवोढ़ा नायिका अपने पति से क्या मांग करती है होली पर, इस गीत में प्रस्तुत है। फागुन आया दिला दे पिचकारी, सजन होली आई रे। फागुन आया दिला दे पिचकारी, सजन होली आई रे, सजन होली आई रे। रंग खेलेंगी सखियां सारी, रंग खेलेंगी सखियां सारी, सजन होली आई रे। फागुन आया दिला दे पिचकारी, सजन होली आई रे। रंग रंगीली चूड़ियां ले दे, रंग रंगीली चूड़ियां ले दे। मेहंदी मिसी काजल ले दे, मेहंदी मिसी काजल ले दे। मोहे ले दे बनारस साड़ी, सजन होली आई रे। मोहे ले दे बनारस साड़ी, सजन होली आई रे। फागुन आया दिला दे पिचकारी, सजन होली आई रे। छेड़ेंगी मुझको सखियां सारी, छेड़ेंगी मुझको संग सहेली। साजन बिन तू हाय अकेली, साजन बिन तू हाय अकेली। कैसे खेलेगी होली प्यारी, सजन होली आई रे। कैसे खेलेगी होली प्यारी, सजन होली आई रे। फागुन आया दिला दे पिचकारी, सजन होली आई रे। जल्दी आना साजन मोरे। साजन परदेश में है और साजन से गुहार सजनी लगा रही है कि जल्दी लौट आओ, होली से पहले आ जाओ और जो जो मैं मंगा रही हूँ वो भी लेते आओ। जल्दी आना साजन मोरे, रंग न भाएगा बिन तोरे। जल्दी आना साजन मोरे, रंग न भाएगा बिन तोरे। काहे तूने देर लगा दी, सजन होली आई रे। काहे तूने देर लगा दी, सजन होली आई रे। फागुन आया दिला दे पिचकारी, सजन होली आई रे। नथनी ला दे टीका ला दे, नथनी ला दे टीका ला दे। सोने का तू कंगना ला दे, नथनी ला दे टीका ला दे। सोने का तू कंगना ला दे। पहन के खेलूंगी संग तिहारे, मैं तो जाऊंगी तेरी बलिहारी, सजन होली आई रे। फागुन आया दिला दे पिचकारी, सजन होली आई रे। रंग खेलेंगी सखियां सारी, सजन होली आई रे। सजन होली आई रे, सजन होली आई रे, सजन होली आई रे। अभी आपने
वीणागर से सस्वर कविता सुनी। अवश्य ही रचना से आपने अपने आप को जुड़ा हुआ पाया होगा। और अब इसके बाद छिंदवाड़ा से पधारे कवि रामलाल सराठे को सुनिए। कवि रामलाल सराठे की लेखनी केवल कविताएं ही नहीं लिखती, अपितु उसमें भरे जाने वाले होली के रंग भी अपनी अनुपम छटा बिखेरते हैं। रामलाल सराठे एक कुशल व्यंग शिल्पी भी हैं। आपने अपनी होली को समर्पित कविता में श्री कृष्ण और राधा के लिए व्यंग का पुट कितने अच्छे ढंग से प्रस्तुत किया है कि यदि श्री कृष्ण अथवा राधा स्वयं साक्षात सुनते तो वास्तव में देश की स्थिति पर उनसे कुछ बोलते नहीं बनता। तो सुनिए छिंदवाड़ा से पधारे कवि रामलाल सराठे को। मैं रामलाल सराठे रश्मि छिंदवाड़ा से होलिकोत्सव पर आप सबको बधाई देता हूँ तथा शुभकामनाएं देता हूँ। इस पर्व पर मेरी एक रचना प्रस्तुत है कि मुझे बताओ कब आएगी वो सतरंगी होली रे। मुझे बताओ कब आएगी वह सतरंगी होली रे। भर जाएगी जब राधा की प्रेम रंग से झोली रे। मुझे बताओ कब आएगी वो सतरंगी होली रे। तो इसका जवाब है कि प्यार के मेघ चहुं ओर छाने लगे। प्यार के मेघ चहुं ओर छाने लगे। मन मधुप सुमनों पे गीत गाने लगे। काम बिरहा से तन को जलाने लगे। तो समझो कि ये प्यारी होली है। तो समझो कि ये प्यारी होली है। श्वेत कुंतल भी जब जब महकने लगें। श्वेत कुंतल भी जब जब महकने लगें। बूढ़े अरमा भी दिल में मचलने लगें। और बुझती आँखों में तारे चमकने लगें। तो समझो कि ये प्यारी होली है। तो समझो कि ये प्यारी होली है। मिले छीर में जब मजा जाम का। मिले छीर में जब मजा जाम का। नाम लिखा हो सुबह पे हर शाम का। दिल न करता हो जब कोई आराम का। तो समझो कि ये प्यारी होली है। तो समझो कि ये प्यारी होली। घर की बेटी रंगोली सजाने लगे। घर की बेटी रंगोली सजाने लगे। बहुएं माथे पे बिंदिया लगाने लगे। और बेटे बूढ़ों के तलवे दबाने लगे। तो समझो कि ये प्यारी होली है। तो समझो कि ये प्यारी होली है। रामो रहीमा में अंतर न हो। रामो रहीमा में अंतर न हो। तालीम हो जादू मंतर न हो। सब एक हो दिग दिगंतर न हो। तो समझो कि ये प्यारी होली है। तो समझो कि ये प्यारी होली है। मेरी दूसरी रचना एक हास्य व्यंग है। प्रस्तुत है आपके पास, आपके समक्ष होली के अवसर पर कि डूब जाए मझधार में चाहे हिंदुस्तान की नैया। डूब जाए मझधार में चाहे हिंदुस्तान की नैया। अरे भूले से भी मत आना भारत में कृष्ण कन्हैया। डूब जाए मझधार में चाहे हिंदुस्तान की नैया। भूले से भी मत आना भारत में कृष्ण कन्हैया। क्योंकि वो दिन बीत गए जब थे तुम बंसी मधुर बजाते। वो दिन बीत गए जब थे तुम बंसी मधुर बजाते। गोप ग्वाल संग चुपके दहिया माखन खाते। मुरली की धुन सुनकर गोपी खिंची चली आती थी। और देख तेरे नटखट करतब को मोहित हो जाती थी। यमुना तट वृंदावन झूमे कर कर था थैया। भूले से भी मत आना भारत में कृष्ण कन्हैया। क्यों कि कुंज गलिन में रास रचाने अब सखियां नहीं मिलेंगी। कुंज गलिन में रास रचाने
अब सखियां नहीं मिलेंगी और बॉयफ्रेंड के साथ झूमती क्लब में तुम्हें दिखेंगी। ऑर्केस्ट्रा की धुन के आगे बंसी की नहीं चलेगी और आरक्षित कोटे के कारण दाल न एक गलेगी। तो घास खाएंगे नेता तेरी भूखी रहेगी गैया। भूले से भी मत आना भारत में कृष्ण कन्हैया। और माखन मिश्री की यदि तूने कर ली चोरी कान्हा, तो पुलिस लगाते बेंत तुझे ले जाएगी रे थाना। और किसी गोपिका को यदि तूने छेड़ा आते जाते, तो भूल जाओगे 7 पीढ़ियों तक के रिश्ते नाते। शकुनी के पासों में फंस जाओगे नाग नथैया। भूले से भी मत आना भारत में कृष्ण कन्हैया। अभी आपने रामलाल सराटे से होली के रंगों में व्यंग मिश्रित कविता सुनी। आशा है आपको अवश्य ही पसंद आई होगी। तो मित्रों, अब समय आ गया है आपसे विदा लेने का। इससे पहले अनुरोध है कि आप सब्सक्राइब करने के पश्चात बेल बजाना न भूलें और हाँ, कार्यक्रम के बारे में अपने सुझावों से अवगत कराना भी न भूलें, जिससे कार्यक्रम को आपकी रुचि और पसंद के अनुसार प्रस्तुत करने में हमें बहुत सहायता मिलेगी। एक और बात, यदि आप या आपके मित्र कविता लिखते हैं तो कृपया उन्हें अपनी कविताएं अन्य कविताओं के सम्मुख प्रस्तुत करने के लिए शैलेश साहित्य कुंज के पटल का निसंकोच उपयोग करने का सुझाव दें, जिसके लिए आप हमें मोबाइल नंबर 9326669814, एक बार और सुनिए कि 9326669814 पर संपर्क करें। शैलेश साहित्य कुंज स्थापित और वरिष्ठ कवियों के साथ नवोदित रचनाकारों को आगे बढ़ाने का कार्य कर रहा है। अवसर का लाभ अवश्य उठाना चाहिए। एक बार फिर होली की सतरंगी शुभकामना के साथ आप सभी से विदा लेते हैं। अगले भाग के प्रस्तुत होने तक धन्यवाद, नमस्कार।